एवरीवन, अभी मेरे पास वाटर कलर पेन आया हुआ, ये देखो 2 तरह का, कितना अच्छा इसका लुकिंग है यार। चाइना वाला भी एक से एक चीज़ बनाता है। अब मैं इसको ओपनिंग करके दिखाता हूँ, अनबॉक्सिंग करके, मतलब आप लोग बताना। देखो इसमें 12 तरह का शेड्स रहता है, हर तरह का कलर है। अभी देखो ग्रीन है मेरे पास कलर, ग्रीन देखना कैसा चलेगा। ये देखो ग्रीन, मतलब कलरिंग के लिए अच्छा है, लुकिंग वाइज बनाता है। हमारा इंडिया वाला तो नॉर्मल बना देता है। ये देखो लगता है इस ब्राउन कलर है, ये देखो। हाँ क्या अच्छा है यार। अगर किसी को सिग्नेचर करना है, सैंपल करना है ब्लू से, एकदम परफेक्ट सिग्नेचर हो जाता है। ये देखो। लेकिन एक बात मैं बताऊंगा, इतना अच्छा अच्छा चीज़ मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, आप लोग लाइक सब्सक्राइब और कमेंट नहीं करते हैं। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट कीजिए और अपने इस भाई को दिल से सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।